एक पेट स्टोर पे आई हूँ, पेटसेंस के नाम से, काफ़ी फेमस है। आपको दिखाती हूँ यहाँ पे अंदर जाके पूरा डॉग्स का सेक्शन, कैट्स। डॉग्स को लोग इतना प्यार करते हैं यहाँ पे, आप देखें पूरे पूरे स्टोर बने हुए हैं डॉग्स के लिए। उनका खाना, उनका बेड, अगर उसने ट्रैवल करना है आपके साथ गाड़ी में तो उसकी सीट बेल्ट, और उसका ब्रश, उसका शैम्पू, उसका कंडीशनर, ईच एंड एवरीथिंग, उसका डिनर, लंच, ब्रेकफास्ट, उसने क्या खाना है क्या नहीं खाना, उसकी वैक्सीन, उसके इंजेक्शंस, हर चीज़ डॉग्स के लिए। और इतना मैं देख के सरप्राइज हुई हूँ कि पूरा का पूरा स्टोर डेडिकेटेड है जस्ट फॉर डॉग्स एसेसरीज़, कि बस यहाँ पे डॉग्स के लिए चीज़ें मिलती। इतने प्यारे उसके खिलौने, इतना प्यारा उसका घर है, इतना प्यारा उसका क्रेट है। अगर आपने डॉग को ट्रेन करना है, बड़ा खूबसूरत है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ से शुरू होता है ये फूड का सेक्शन। वाव, और कहाँ तक जा रहा है, हर तरह का फूड। आपके डॉग को डायबिटीज़ है, उसके लिए, कोई भी उसको बीमारी भी है ना अगर डॉग को, उसके लिए भी उसका अलग से फूड है। ग्लूटेन फ्री भी होता है। ये चिवावा का एक डॉग है, उसके लिए अलग फूड है। हर डॉग के लिए अलहदा, और अगर उसको कोई डिजीज़ है, कोई मेडिकल इशू है, उसके लिए अलहदा। ये आ जाए जी, अब इनके बिस्तर चेक करें। मैं तो भाई बहुत हैरान हुई, मेरे लिए बहुत, ये मैंने पहली दफ़ा इस तरह देखा है। ये ऊपर इतने इतने बड़े उनके घर हैं। ये देखें, ये हो रही है डॉग की ग्रूमिंग, उसकी कटिंग, उसके नेल काट रहे हैं, उसके बाल काट रहे हैं, और हमारे हमारे बेचारे कुत्तों के साथ क्या सलूक करते हैं। इसको देखें कितना क्यूट है। हाँ, और तो और एक मज़े की चीज़ आपको दिखाती भी है। आ जाए, ये देखें, डॉग्स के लिए डायपर्स भी हैं। लाइक जब वो बूढ़े हो जाते हैं और उनको अपने बाउल पे कंट्रोल नहीं रहता तो उसको डायपर लगाते हैं। लाइक इतना डॉग्स के साथ प्यार करते हैं, और डॉग्स के कपड़े ये दिखाते हैं। और सबसे मजे की चीज़ तो ये है, और ये देखें, टाई, डॉग को टाई लगानी है, उसकी वो, और ये फूल भी लगाया हुआ है। लाइक ये अमेजिंग है ये लोग यार। ये देखें, ये उसके शूज, छोटे छोटे शूज। यार कमाल है। जैकेट्स देखें, ये देखें, ये वाली कितनी गर्म है, इंसानों से भी ज़्यादा अमेजिंग, ज़बरदस्त।